भाइयों बहनों, आज मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूं। शायद मेरी आवाज कांप रही है, पर यह मेरी मजबूरी है। तुम सब जानते हो कि मेरी पहली पत्नी राजू की मां हमें बहुत साल पहले छोड़कर चली गई थी। उस दिन से मेरे घर के आंगन में जैसे अंधेरा छा गया। मेरे बेटे की आंखें दिन रात नम रहती हैं। मैं बाप होकर भी मां का प्यार नहीं दे पाया। मैंने 1000 बार उसकी आंखों में खोजा कि कहीं उसे मेरी गोद में सुकून मिले, लेकिन बेटा मां के आंचल की जगह कहां ले सकता है। आज मैंने सावित्री से विवाह किया है। लोग कहेंगे रामेश्वर ने दूसरी शादी की, शर्म नहीं आई। लेकिन मैं ये शादी अपने लिए नहीं, अपने बेटे के लिए कर रहा हूं। बेटा मां के बिना अधूरा है। सावित्री अब इस घर की बहू ही नहीं, राजू की मां भी है। मैं चाहता हूं कि वो इसे अपने खून जैसा माने। बापू, आप कहते हो ये मेरी माँ है, लेकिन माँ तो वही होती है जो रात को लोरी गाकर सुलाए, चोट लगने पर माथे पर किस करे, भूख लगे तो अपने हिस्से की रोटी बच्चे के मुंह में डाल दे। मैं माँ के बिना इतना बड़ा हो गया कि मुझे रोने का हक भी छिन गया। अगर सावित्री माँ मुझे वही ममता दे दे तो बापू मैं मान लूँगा कि मेरी माँ लौट आई है। माँ, मुझे खिलौने नहीं चाहिए, अच्छे कपड़े नहीं चाहिए, बस आपकी गोद चाहिए। आपकी उंगलियां से मेरे आंसू पोंछने की ताकत चाहिए। क्या आप मुझे ये देंगी? राजू, मैं तेरी माँ कहलाऊंगी ये सच है, लेकिन माँ बनना आसान नहीं है। मेरे अपने भी बच्चे होंगे, मेरी अपनी जिम्मेदारियां होंगे। तू मुझे पराया नहीं है, पर तू मेरा अपना भी नहीं है। मैं कोशिश करूंगी तुझे अपनाने की, लेकिन दिल की दूरी इतनी जल्दी नहीं मिटती। मुझे अपना मानो या ना मानो, मैं आपको माँ ही कहूँगा, क्योंकि बच्चे को माँ चुनने का हक नहीं होता। माँ तो भगवान देता है। मैं भाग्य को दोष दूं या किस्मत को, लेकिन सच ये है कि मेरी जिंदगी आपकी गोद पर टिक गई है। आप चाहे मुझे डांटिए, भूखा रखिए, मुझसे काम कराइए, सब सह लूंगा, लेकिन मुझे कभी ये मत कहिएगा कि मैं अलग हूँ, मैं सौतेला हूँ। माँ, बच्चे के दिल में सबसे बड़ा जहर यही होता है कि उसे लगे कि वो पराया है। माँ, आप मुझे चाहे एक रोटी दे, लेकिन अपना प्यार मत छीनिए। माँ, मेरी किताब फट गई है, मुझे नई किताब चाहिए। हाँ बेटा, कल ही दिलवा दूंगी। मेरे राजकुमार को पढ़ाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। माँ, मेरी गुड़िया का हाथ टूट गया, मुझे नहीं चाहिए। मेरी लाडो तो मेरी जान है, मैं तेरे लिए सबसे सुंदर गुड़िया लाऊंगी। माँ, मेरी किताब भी फट गई है, मैं भी पढ़ना चाहता हूँ। अगर मुझे भी एक किताब मिल जाए तो मैं पूरी मेहनत से पढ़ूंगा। मैं वादा करता हूँ कि मैं आपको कभी शर्मिंदा नहीं करूँगा। राजू, तू समझने की कोशिश कर, घर का खर्चा बहुत है। तेरा बाप खेत में दिन रात पसीना बहाता है। मेरे पास सब पर बराबर खर्च करने की ताकत नहीं है। पहले मेरे बच्चों की जरूरत पूरी होगी, फिर तेरा नंबर आएगा। तू बड़ा है, तुझे सहना होगा। बड़े का काम ही सहना है। माँ, मैं समझता हूँ आपके लिए रवि और गुड़िया आपके अपने हैं, और मैं आपके लिए अलग हूँ। लेकिन माँ, पढ़ाई तो पराया अपना नहीं देखती। किताब तो सबके लिए बराबर होती है। अगर मुझे किताब ना भी मिले तो चलेगा, पर मुझे इतना तो कह दीजिए कि आप मुझे पराया नहीं मानती। माँ, मुझे खिलौनों से खुशी नहीं मिलेगी, किताबों से भी नहीं। मुझे तो खुशी तभी मिलेगी जब आप मुझे एक पल के लिए गले लगा लें, जब मैं आपके होंठों से सुनूं कि तू मेरा बेटा है। माँ, मेरी सबसे बड़ी भूख रोटी की नहीं, आपके प्यार की है। देखो देखो, ये तो सौतेली माँ का बेटा है। इसके कपड़े देखो, ऐसे लगते हैं जैसे भिखारी पहनते हैं। इसकी माँ अपने बच्चों पर तो सोना बरसाती होगी, लेकिन इसे शायद छूती भी नहीं होगी। हाँ, मेरे कपड़े पुराने हैं। हाँ, मेरे पास नए खिलौने नहीं हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं कमतर हूँ। कपड़े इंसान की हैसियत नहीं बताते, असली ताकत दिल में होती है। तुम कहते हो मेरी माँ मुझे नहीं चाहती। हो सकता है आज वो मुझे ना समझती हो सकता है आज उनके दिल में मेरे लिए जगह न हो,
लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब वो मेरी आंखों से बहते आंसू देखे बिना रह नहीं पाएंगी। मैं उस दिन का इंतजार कर रहा हूँ जब मेरी माँ मुझे अपने बच्चों जैसा ही प्यार देंगी। और जब वो दिन आएगा तो मैं तुम सबके सामने खड़ा होकर कहूँगा, देखो मेरे पास दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है, माँ का प्यार। राजू बेटा, नींद क्यों नहीं आ रही? तू सोच रहा होगा कि तेरी माँ तुझे क्यों नहीं मानती। बेटा, मैं भी तेरे मन को समझता हूँ। माँ का प्यार हर बच्चे का हक है, पर कभी कभी रिश्ते बनने में वक्त लगता है। सावित्री बुरी नहीं है, बस अपने बच्चों में उलझी हुई है। तू धीरज रख, एक दिन आएगा जब वो तुझे अपने सीने से लगाएगी। बापू, मैं हर दिन यही सोचता हूँ। जब गुड़िया रोती है तो माँ दौड़कर उसे गले लगा लेती है। जब रवि गिरता है तो माँ उसका माथा चूम लेती है। लेकिन बापू, जब मैं गिरता हूँ तो मुझे सिर्फ आपकी आवाज़ सुनाई देती है। बापू, मैं आपसे कुछ पूछूं? क्या माँ के दिल में मेरे लिए जगह ही नहीं है? मैं जानता हूँ आप मुझे बहुत चाहते हैं, लेकिन बापू, मैं माँ का आंचल चाहता हूँ। जब मैं स्कूल में बच्चों से अपमानित होता हूँ तो हंसते हंसते मेरा दिल रोता है। मैं चुपचाप सह लेता हूँ, लेकिन घर आकर चाहता हूँ कि कोई मेरा माथा सहलाए। बापू, मुझे डर लगता है कि कहीं मैं सचमुच सौतेला ना कहलाऊं। नहीं बेटा, तू सौतेला नहीं है। तेरी माँ ने तुझे जन्म दिया, वो ऊपर से तुझे देख रही है और मैं जानता हूँ वो चाहती होगी कि तू मजबूत बने। सावित्री तेरी परवरिश करेगी, चाहे देर से ही सही। बेटा, तू रो मत, आंसू आदमी को कमजोर बना देते हैं। मैं चाहता हूँ कि तू अपनी मेहनत से ऐसा बने कि पूरी दुनिया तेरी माँ पर गर्व करे, चाहे वो असली माँ हो या सौतेली। सावित्री, मैं देख रही हूँ कि तू राजू को उतना प्यार नहीं देती जितना अपने बच्चों को देती है। क्यों बहन, बच्चा तो बच्चा होता है। रुक्मणी, तू नहीं समझेगी। अपने खून से जो रिश्ता होता है ना, वो अलग ही होता है। रवि और गुड़िया मेरी कोख से निकले हैं, उनके लिए मैं जान दे दूंगी। पर राजू, वो मेरा बेटा होते हुए भी कहीं ना कहीं पराया लगता है। मैं कोशिश करती हूँ उसे बराबर मानने की, पर दिल की गहराई में एक रुकावट आ जाती है। कभी कभी जब मैं उसे देखती हूँ तो लगता है जैसे उसकी असली माँ मेरे सामने खड़ी हो। मुझे डर लगता है कि अगर मैंने राजू से उतना ही प्यार किया जितना अपने बच्चों से करती हूँ, तो कहीं मेरे अपने बच्चों को मैं नजरअंदाज न कर दूं। सावित्री, तू गलती कर रही है। माँ का आंचल बांटने से छोटा नहीं होता, बल्कि बड़ा हो जाता है। याद रख, अगर तू राजू को प्यार नहीं देगी तो ये बच्चा तुझसे दूर हो जाएगा और एक दिन तुझे पछताना पड़ेगा। माँ, सबने नए कपड़े पहने हैं। मैं भी नया कपड़ा पहनना चाहता था, पर कोई बात नहीं, ये भी ठीक है। देखिए, मैं साफ सुथरा रहूँगा। माँ, मैं ये नहीं चाहता कि आप मुझ पर ज़्यादा खर्च करें। मैं तो बस चाहता हूँ कि जब हम सब फोटो खिंचवाएं तो कोई ये ना कहे कि ये बच्चा अलग है। माँ, मुझे मत सजाइए, बस मुझे अपने बच्चों के साथ खड़ा कर दीजिए। राजू, तू बार बार क्यों मांगता है? मैंने कहा ना, इस साल तेरे लिए नए कपड़े नहीं हैं। तू बड़ा है, समझा कर। त्योहार बच्चों के लिए होता है। तेरे पास कपड़े नहीं है तो क्या हुआ, अगले साल दिलवा दूंगी। माँ, त्योहार रोशनी का होता है, लेकिन मेरे मन का अंधेरा कोई दीपक नहीं मिटा पा रहा। मैं जानता हूँ आप मुझसे नाराज हैं, पर माँ, जब लोग कहेंगे कि देखो ये बच्चा फटे कपड़े पहने हैं और बाकी सब चमक रहे हैं, तो मुझे नहीं बल्कि आपको भी चोट लगेगी। माँ, मैं आपके नाम की इज्जत चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि कोई कहे कि सावित्री अपने बच्चों को तो सोने में तौलती है और राजू को धूल में छोड़ देती है। माँ, मुझे बराबर मत कीजिए, लेकिन इतना भी मत करिए कि मैं खुद को अनचाहा समझूं।
सावित्री चुप रहती है, लेकिन उसकी आंखों में बदलाव की झलक है। बच्चों, आज मैं तुम्हें एक मिसाल देना चाहता हूँ। ये देखो, राजू फटे कपड़ों में आता है, किताबें भी अधूरी हैं, फिर भी इसने पूरे गांव में पहला स्थान पाया है। क्यों? क्योंकि इसके पास लगन है। ये हमें सिखाता है कि गरीब हो या सौतेली माँ का बेटा हो, मेहनत करने वाला कभी हारता नहीं। माँ देखो, मैंने पहला स्थान पाया है। सबने मेरी तारीफ की। मैंने सोचा था आज आप मुझे गले लगाएंगी। माँ, मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ ताकि आप मुझ पर गर्व करें। माँ, मैं आपको ये साबित करना चाहता हूँ कि मैं बोझ नहीं हूँ। आपसे बस यही चाहता हूँ कि आप एक बार कह दे, राजू तू मेरा बेटा है। माँ, ये एक शब्द मेरी पूरी दुनिया बदल देगा। सावित्री की आंखों में आंसू हैं। वह पहली बार अपने बच्चे की काबिलियत पर गर्व महसूस करती है। हे भगवान, मैं क्या कर रही हूँ? राजू मुझे रोज माँ कहकर पुकारता है, लेकिन मैं उसे अपनाने से डरती हूँ। क्यों? क्या इसलिए कि वो मेरा खून नहीं है? क्या माँ का रिश्ता सिर्फ खून से बनता है? जब वो रोते हुए कहता है, माँ मुझे पराया मत कहो, तो मेरे दिल पर चोट लगती है। मैं दिखावा करती हूँ कि मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सच्चाई ये है कि उसकी हर बात मेरे दिल में उतर जाती है। रुक्मिणी सही कहती थी, माँ का आंचल बांटने से छोटा नहीं होता। मैं अगर अपने बच्चों को प्यार देती हूँ और राजू को भी अपनाती हूँ, तो मैं गरीब नहीं हो जाऊंगी, बल्कि और बड़ी माँ बन जाऊंगी। शायद अब वक्त आ गया है कि मैं उसे गले लगा लूं, लेकिन कैसे? उसने इतने जख्म खाए हैं, क्या वो मुझे माफ कर पाएगा? सावित्री, जल्दी आओ, राजू गिर गया है, बहुत खून बह रहा है। हे भगवान, राजू बेटा तुझे क्या हो गया? मेरी आंखों के सामने तुझे कुछ हो गया तो मैं कैसे जीऊंगी? मैंने तुझे हमेशा पराया समझा, पर आज ये खून देखकर समझ आ गया कि तेरे बिना मैं अधूरी हूँ। बेटा उठ, तेरी माँ तुझसे वादा करती है कि आज से तुझे कभी पराया नहीं कहेगी। उठ राजू, मैं तुझे खो नहीं सकती। माँ, आज पहली बार आपने कहा कि आप मुझे खो नहीं सकती। माँ, मुझे चोट से डर नहीं लगता, पर आपसे अलग होने से लगता है। अगर आज मैं चला गया तो मुझे खुशी होगी कि जाते जाते मेरी माँ ने मुझे अपनाया। माँ, मैं हमेशा से यही सुनना चाहता था कि आप मुझे अपना मानती हैं। चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये अब बिल्कुल ठीक है। राजू सुन बेटा, मैं तुझसे माफी मांगना चाहती हूँ। इतने सालों से मैं तुझे अपना मान नहीं पाई। मैंने तुझे बराबरी नहीं दी, तुझे पराया समझा। लेकिन आज मुझे एहसास हुआ कि माँ का रिश्ता खून से नहीं, दिल से होता है। तू मुझे रोज माँ कहता रहा और मैं तुझसे मुंह मोड़ती रही। लेकिन आज जब तू गिरा तो लगा जैसे मेरी जान चली जाएगी। बेटा, तू मेरे लिए उतना ही प्यारा है जितना रवि और गुड़िया, शायद उससे भी ज्यादा, क्योंकि तूने मुझे माँ कहना कभी नहीं छोड़ा, जबकि मैंने तुझे माँ का हक देने में देर कर दी। माँ, मैं तो हमेशा आपको माँ मानता था। जब आप मुझे डांटती थी तब भी मैं सोचता था कि शायद एक दिन आप मुझे प्यार से गले लगाएंगी। माँ, बच्चे के लिए दुनिया की सबसे बड़ी दौलत माँ का दिल होता है। आज आपने वो मुझे दे दिया। माँ, अब मैं कभी अकेला महसूस नहीं करूँगा। गांव के लोगों, आज मैं सबके सामने एक बात स्वीकार करना चाहती हूँ। मैंने गलती की। मैंने राजू को सौतेला समझा, उसे बराबरी नहीं दी। लेकिन अब मैं कसम खाती हूँ कि ये बच्चा मेरा अपना बेटा है। मेरी गोद में अब कोई फर्क नहीं रहेगा।
रवि, गुड़िया और राजू तीनों मेरे लिए बराबर हैं। अगर किसी ने इसे सौतेला कहा तो वो मुझे गाली देगा। अब ये मेरा बेटा है, मेरी जान है। मैं भगवान से दुआ करती हूँ कि मुझे इतनी ताकत दे कि मैं अपनी गलती सुधार सकूं। हे प्रभु, तू गवाह है, आज से मेरे लिए मेरे सारे बच्चे बराबर हैं। मैंने देर से समझा, पर अब कभी गलती नहीं करूंगी। ये राजू मेरी कोख का नहीं, लेकिन मेरे दिल का बेटा है। मैं इसे उतना ही प्यार दूंगी जितना रवि और गुड़िया को। हे भगवान, मुझे इतना साहस देना कि मैं हर बार इसके आंसू गिरने से पहले इन्हें पहुंच सकूं। मुझे इतना बड़ा दिल देना कि ये बच्चा कभी ना कहे मैं सौतेला हूँ। आज से ये मेरा बेटा है और मैं इसकी माँ हूँ, सिर्फ सौतेली माँ नहीं।